हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो है यूएस सेंस एड टू इंडिया अमिड रिकॉर्ड राइज इन कोविड केसेस। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और पहले पता करते हैं डिटेल्स और उसके बाद करेंगे गपशप। तो वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोज के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक एंड शेयर। एंड हमारा दूसरा चैनल, ट्विटर, इंस्टाग्राम अकाउंट सबके डिटेल्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको भी सब्सक्राइब और फॉलो कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। New this morning, planes carrying the first emergency U.S. aid arrived in India's capital today. Our country is sending more than $100 million worth of items, including 1,000 oxygen cylinders, 15 million N95 masks, and 1 million rapid diagnostic tests. Wow. India reported a new record rise in daily COVID-19 cases today, 386,000 new infections, and the country is in the middle of a deadly second wave, killing thousands. Here to talk about the situation and ways to help is Gitesh Desai. He's a spokesperson for SEWA. It's an international nonprofit that specializes in disaster recovery and is currently raising $10 million to fight the surge in India. Gitesh, good morning. Thanks for joining me. Good morning. Thank you for the opportunity. So my first question for you, SEWA has volunteers actually in India right now. Can you tell me and give me an idea of what they're seeing there? Our volunteers and leaders are seeing exponential jump in cases as well as deaths throughout the metropolitan cities across India. They are also witnessing that there's a big short supply of medical devices and equipment, which are life-saving equipment, as well as admitting into the hospitals. Beds are in short supplies, medical supplies are in short supplies. So everywhere they feel this need. This is mainly in the major cities across India. In small cities and towns, it is not as bad as the experience and seeing in big cities. Mm-hmm. And you talk about the need for medical equipment, specifically oxygen. Can you talk about some of the biggest needs in India right now? Biggest need is for oxygen concentrators and ventilators. So SEWA International has initiated about a week ago fundraising efforts through Help India Defeat COVID-19 in India. And under that, on Facebook page of SEWA International USA and our web page sewausa.org, we are raising funds to acquire and ship this life-saving equipment. Yesterday, we shipped 2,184 oxygen concentrators. Prior to that, we shipped another 400. So this should be arriving in India tomorrow. And corporations across the country are also pitching in our efforts. So our target is $10 million. We are very close to achieving that goal. Mm-hmm. Yeah, you know, we're going to share all those links on our website as well. Gitesh, I do have a question. You know, last month it seemed like things were under control in India and then it seems to have spiraled out of control. Can you give an idea of maybe why that may have happened? The mass gatherings as well seem to be a big problem in the last few weeks. There are a number of reasons, but this caught everybody by surprise, India and the world at large, because India was doing very well up until early March, and the recent skyrocketing jump of these cases has shocked the world. Nobody knows the real reason how this second surge came to India. Well, thank you so much for coming on the show and talking to us about the great efforts that SEWA is doing. Hopefully, you know, we can get control of what is happening in India, because it truly is heartbreaking to see the number of lives that are being lost. So, Gitesh, I thank you so much. Thank you. So, friends, बहुत ही अच्छा, बहुत ही, मैं तो कहूँगी जल्दी इन्होंने भेजा है. मतलब मेरे को लगा तो और टाइम लग जाएगा, पर they have been too fast. जो इतनी जल्दी उन्होंने भेज भी दी शिपमेंट, और मेरे को इतना नहीं पता था कि इतना बिग अमाउंट में कर रहे हैं. $100 million बोला था मेरे ख्याल से उन्होंने. ह्यूज अमाउंट की उन्होंने सप्लाईज भेजी हैं, जिसमें ऑक्सीजन भी भेज रहे हैं. तो फैंटास्टिक, अभी शुरू किया है, अभी तो आते जाएंगे. अरे बाप रे, दैट इज सो नाइस ऑफ देम कि उन्होंने इतना कुछ भेजा $100 million का, और इतनी जल्दी भेजा है, और अभी और भी आएंगे. और अभी तो उन्होंने और भी बहुत कुछ करना है, जैसे वो बता रहे हैं कि टाटा के साथ भी हो रहा है कि कैसे वैक्सीन्स बनानी है, जॉनसन एंड जॉनसन, और दूसरी उनका भी वो बताएंगे कि नो हाउ जो है कि कैसे बनाना है,
वो भी, और फिर वहां से टाटा जो है वो यहाँ पे खोलेंगे, फिर टीम भी आ रही है जो बताएगी कि आपको कैसे मैनेज करें इस टाइप की सिचुएशन जो इतना कोविड फैल रहा है। सीडीसी की टीम आ रही है, सीडीसी की टीम आ रही है। तो यूएसए इज रियली, मैं कहूंगी बहुत ही आउट ऑफ द वे जाके पूरी अपनी तरफ से हेल्प दे रहे हैं। बहुत अच्छी न्यूज है देख के, और इसमें मुझे यही याद आ रहा है कि उन्होंने जो बाइडन है ना, उन्होंने ये कहा था कि इंडिया ने हमारी टाइम ऑफ नीड पे हेल्प की थी, तो हम भी उनकी टाइम के टाइम जरूर हेल्प करेंगे। तो जिस तरह से जा रहे हैं, और ये भी बहुत अच्छा था जो उन्होंने दिखाया कि सेवा करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, और उन्होंने भी मेकअप से 10 मिलियन शायद बोला था उन्होंने, उतना यूएसए में जो है डोनेशंस के थ्रू, जैसे हम जैसे इंडियंस जो रह रहे हैं, अमेरिकन इंडियंस, उन्होंने वहां पे डोनेट किया, तो हमें भी पता चला है। तो डेफिनेटली और भी अगर कोई अमेरिकन इंडियंस हैं और वो हेल्प करना चाहते हैं, मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छी एक ऑर्गेनाइजेशन होगी जिससे आप हेल्प कर सकते हो। और अब वहां से भी उनके थ्रू भी टैंक्स जो है, वो कह रहे ऑक्सीजन टैंक्स जो है कल तक पहुंच जाएंगे, तो सुन के बहुत अच्छा लग रहा है। राइट, तो काफी अच्छा वीडियो था, और इसमें ये न्यूज काफी चैनल्स में यूएस में भी आई थी, क्योंकि वो बता रहे हैं कि अभी पहली शिपमेंट चली गई है, इंडिया पहुंच गई है, उसकी पिक्चर्स थी कि एयरप्लेन लैंड किया, एयरप्लेन से सामान निकाल रहे हैं, और जैसे कह रहे हैं ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स की ज्यादा जरूरत है, जो जो है इजिली एयर से ही ऑक्सीजन बना पाए। सिलेंडर्स, क्योंकि सिलेंडर्स अगर आप भेजते तो ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी तो क्या करेंगे, तो इसलिए मेन नीड ये है मशीन्स की, जो सिंपली ऑक्सीजन को एक्सट्रैक्ट करें और दे दें। तो मेरे ख्याल से वही भेजे तो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स की जरूरत है जो भेजे गए हैं मेरे ख्याल से, और चीजें भेजी गई, $100 मिलियन का जो सामान भेजा है, मगर ये शुरुआत है। और काफी अच्छा है कि यूएसबी ने भेज दिए, और भी कंट्रीज भेज रही हैं, और मिस्टर बाइडन ने भी दोबारा रीअश्योर किया रहा था मेरे ख्याल से, कल एक और उनकी कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें कहा था कि हम जल्दी जल्दी से हेल्प करेंगे। स्पेशली मेरे ख्याल से उन्होंने ये असेसमेंट किया था कि जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये है कि वैक्सीन इंक्रीज करनी है, वैक्सीन की टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगा जिससे इंडिया फटाफट वैक्सीन बना पाए वहाँ पे। और उन्होंने जो कोलैबोरेशन किया एक और कंपनी के साथ, उनको भूल गया उसका नाम, उस कंपनी के साथ वो मिलके अब जॉनसन एंड जॉनसन की बनवाएंगे, प्लस जो न्यू न्यूज़ आई थी टाटा वाली, तो टाटा के अलावा भी एक और कंपनी भी है इंडिया में जो जॉनसन एंड जॉनसन मेरे ख्याल से बनाएगी। तो अभी जैसे आगे के जाएंगे देखेंगे क्या होता है, मगर काफी अच्छी बात है कि काफी कंट्रीज इंक्लूडिंग यूएस अब उन्होंने भेज दिया है और शुरू कर दी है शिपमेंट्स, तो काफी अच्छी बात है। यस फ्रेंड्स, पर यही रिक्वेस्ट है कि आप स्टे एट होम करना और बहुत ध्यान रखना, बी वेरी सेफ। अभी तो चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो, ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।